आज हमारे पास में सैमसंग का ये CRT टीवी है। तो इसके अंदर मैंने ये बाईपास लिया है। इसका साउंड सेक्शन का प्रॉब्लम था, तो साउंड की IC इसकी कंप्लीट थी। तो इसको मैंने जो अंदर का प्रोग्रामिंग था वो मिस्टेक हो गया था। तो मैंने यहाँ से फिल्टर लगा के यहाँ से सीधा ये देखिए यहाँ पे लगा दिया है, ताकि मेरा साउंड का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। ये किट आप देख लीजिए, इस टाइप का किट है, ताकि आपको कंफर्म हो उनका प्रॉब्लम आपके पास में आए तो आप इसको सॉल्यूशन कर सकते हो। ये देखिए यहाँ से लगाना है आपको। ये मैंने टैपिंग कर दी थी, नहीं तो आपका वो पूरा